ये हुआ भाई पटल का मिठाई। ये देखो कितना सुंदर से लगाया है। ये हम खुद खाने के लिए रखा है। बहुत साल के बाद बनता है ना, हमेशा नहीं बनता है। ये हुआ पटल। पटल को बहुत सुंदर से बनाया गया है भाई। देखो ये पटल, ये पटल है। ये देखो बहुत सुंदर से बनाया है पटल का मिठाई। ओरिजिनल पटल है। ये देखो, ये देख लो रस से भरा हुआ ओरिजिनल पटल है। इसको इसको खोल के इसका अंदर में खोआ भरा हुआ है। देख लिए, देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में भाई। कमेंट करें देख के कैसा लगा।